लव इट। और दोस्तों देखिए, हम लोग काम करके आ रहे हैं और जा रहे हैं अपने घर, जो कि बहुत दूर पे हमारा घर है। और अब जाएंगे, नहाएंगे, खाएंगे, कल संडे है, करेंगे फिर। तो वहाँ से जो है कि इसी बर्फ़ में चल पड़ेंगे सारे परदेशी। देखिए कुछ लोग आगे गए और कुछ सब बाकी हैं।